आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है फैक्ट्स अबाउट लव बर्ड पैरट। आज हम आपको 3 फैक्ट्स बताएंगे लव बर्ड के बारे में। लव बर्ड बहुत ही जल्दी पेड़ लगा लेते हैं क्योंकि ये शर्मीले नहीं होते। ये पेड़ लगाने के बाद बहुत ही जल्दी ब्रीड कर देते हैं, जो कि बहुत फायदेमंद चीज़ है। ये अपने पार्टनर का छोड़ के नहीं जाते, जैसे कि अगर इनमें से कोई एक केज से बाहर आ जाए और दूसरा केज के अंदर हो तो ये अपने पार्टनर को छोड़ के नहीं जाते, उसका इंतज़ार करते हैं जब तक वो भी केज से बाहर ना निकल आए। सो ये थी हमारी आज की छोटी सी वीडियो। उम्मीद करता हूँ आप सभी लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करो, चैनल पर सब्सक्राइब करो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।